हाँ जी सत श्रीकाल दोस्तों, आई होप तुसी सब ठीक होवोगे। अज आप गल करते हैं कैनेडा दे इमीग्रेशन प्रोग्राम RNIP बारे। RNIP रूरल एंड नॉर्दर्न इमीग्रेशन पायलट प्रोग्राम, ये प्रोग्राम फैब दे विच चलिया सीगा। इसदे विच काफ़ी कैनेडा दे कम्यूनिटीज़ हैगियां ने, बहुत सारिया वीडियोज़ मैं देख रहा सीगा यूट्यूब ते, काफ़ी वीडियोज़ दे विच लोगों ने बहुत ज़्यादा मिसगाइड किया होया। उहदे बारे अज गल करांगे आपां कि किहड़े इस प्रोग्राम विच किस टाइप दीआं जॉब्स ने, किहड़ियां जॉब्स वधिया ने, किहड़ियां जॉब्स माड़ियां ने, कौन इहदे विच क्वालीफाई करदा, इस बारे आपां गल करांगे। जिदा मैं तुहानूं दस रहा सीगा फैब दे विच इह प्रोग्राम चलिया सीगा कि काफ़ी कम्यूनिटीज़ ने इहदे विच पार्टीसपेट किया सी, और कुछ कम्यूनिटीज़ ने इहदे विच एप्लीकेशन लैणियां स्टार्ट भी करतीआं सीगियां, जिहदे विचों 3 कम्यूनिटीज़ ने ओंटारियो, मैनिटोबा एंड अल्बर्टा। ये 3 कम्यूनिटीज़ ने जिन्होंने ऑलरेडी एप्लीकेशन लैनिया स्टार्ट करतीआं सीगियां, जिन्हां विचों 2 कम्यूनिटीज़ ने ओंटारियो दीआं और 1 कम्यूनिटीज़ है मैनिटोबा दी, जिहड़ी ऑलरेडी एक्सैप्ट कर रही है, इहदे विच फाइल लैणा एक्सैप्ट कर रही है। हुण आपां गल करदे हां कि ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 2 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਪਹਿਲੀ ਹੈ ਫੈਡਰਲ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਹੈ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ। ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਹੈ, ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਆਪਣੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਕੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ। ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਘੱਟ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਜੋਬ ਲਈ ਆਪਣੇ ਲਈ ਸਹੀ ਆ, ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 1 ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ 'ਚ ਲਿੰਕ ਦੇ ਦੂੰਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਲਿੰਕ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੀ ਜੋਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੀਆਂ। ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਅ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੀ ਵੀ ਜੋਬਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਅਤੇ ਹਾਈ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੇ ਵੀ ਜੋਬਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਜਿਵੇਂ ਮਿਲ ਓਪਰੇਟਰ ਲਾ ਲਓ, ਪ੍ਰਿੰਟਿੰਗ ਪ੍ਰੈਸ ਲੈਵਲ 2 ਦੇ ਓਪਰੇਟਰ ਲਾ ਲਓ, ਮਕੈਨਿਕਸ ਲਾ ਲਓ, ਮਕੈਨਿਕ ਜੋਬਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਨਰਸਿਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਨਰਸਿੰਗ ਦੀ ਜੋਬਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ITI ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਜੋਬਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਹਾਈ ਸਕਿੱਲਡ ਦੀਆਂ ਲੈਵਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਬਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਮਿਨੀਮਮ 1 ਸਾਲ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੀ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਮਤਲਬ IELTS, IELTS ਕਿੰਨੇ ਬੈਂਡ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਕਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ IELTS ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਅਗਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜੋਬ ਲੋਅ ਲੈਵਲ ਦੀ ਆ ਫਿਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 4.5 ਬੈਂਡ 5 ਬੈਂਡ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਈ ਸਕਿੱਲ ਲੈਵਲ ਦੀ ਜੋਬ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 6 ਬੈਂਡ ਵੀ 5.5 ਬੈਂਡ ਵੀ, ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਨੋਕ ਕੋਡ ਕਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਜੋਬਸ ਨੂੰ 1 ਨੋਕ ਕੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਤਾ ਹੈ, 0 A B C D 4 ਕੋਡਸ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦਾ ਆਪਣੇ ਇਹਨੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋਬ ਕੋਡ ਹੈ, ਨੋਕ ਕੋਡ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਹੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਡਿਪ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਮਿਨੀਮਮ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ +2 ਦੀ ਹੈ, +2 ਤੋਂ ਘੱਟ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ +2 ਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਫੰਡਸ ਦੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਗਲ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਕੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਫੰਡ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਫੰਡ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਗੂਗਲ 'ਚ ਜਾ ਕੇ canada.ca ਟਾਈਪ ਕਰੋ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੈਬਸਾਈਟ ਖੁੱਲ ਜਾਏਗੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉੱਪਰ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ, ਸਰਚ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਬਾਹਰ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ RNIP ਭਰੋ, ਉਹ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ RNIP ਦੇ ਪੇਜ 'ਤੇ ਲੈ ਜੂਗਾ। ਉਸ ਪੇਜ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀ ਕੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡਸ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਫੰਡ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਾਈਫ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਤੁਹਾਡੇ 2 ਬੱਚੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫੰਡ ਦੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ canada.ca 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਫੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ
फैडरल कम्युनिटीज ऐदा दियां ने जिहड़ियां इस आर एन आई पी नूं सपोर्ट कर रही ने, जिहड़ी इस आर एन आई पी दियां एप्लीकेशन लिया रही ने। तुहानूं दस्सिया सीगा दो ओंटारियो दियां ही एक मैनिटोबा दी आ, और एक थंडर बे, ये भी कम्यूनिटी ताड़ी फाइल एक्सैप्ट कर रही है, और सार सैन मरीन ये भी ताड़ी कम्यूनिटी एक्सैप्ट कर रही है। आफ्टरऑल जी फैडरल रिक्वायरमेंट तो बाद अपन जी कम्यूनिटी की अपनी रिक्वायरमेंट है वह आप किदा कंप्लीट करते हैं, उस उदी की रिक्वायरमेंट है। कुछ कम्यूनिटीज़ तो इदा दी है कि वह कहें कि अगर तुम फैडरल की रिक्वायरमेंट कंप्लीट करती है तो यू गो टू गो, तो कम्यूनिटी थानू जॉब लैटर दे दें दी है, और नोमीनेशन लैटर थानू ईमेल पर आ जाती है, तुम ईमेल पर अपनी प्रिंट कढ़ा के तुम उन्होंने अंबैसी अप्लाई कर सकते हो, सिंपल। और कुछ कम्यूनिटीज़ इदा दी हैं जिदा जिन्होंने इस चीज़ को एक स्कोरिंग लैवल पर लै गए ने, जिहड़ी हुण बिग चेंजिंग आई इहदे विच, जिदा हुण काफ़ी ज़्यादा जॉब्स सार सैन मरीन दे विच मिल रही ने। हुण इस कम्यूनिटी ने की किया, इन्होंने एक अपना वखरा स्कोरिंग सिस्टम शुरू करता है, जिहड़ा कि मैनू लगता है कि यह थोड़ा गलत है, ऐदा नहीं होना चाहिए। क्योंकि एक तो तुम एक ऐदा दे एरिया से जा रहे हो जिहड़ा शहर तो काफ़ी दूर है, इत्थे ठंड भी बहुत ज़्यादा आ, इतने सर्वाइव करना भी थोड़ा औखा आ, तुसीं अपने आप नूं उन्हां कोल बाउंड भी करवाउणा, इस करके मैं थोड़ा लगता है कि यह चीज़ थोड़ी अनफेयर है। बाकी हर एक कम्यूनिटी की अपनी अपनी क्रिएटिविटी है, सब ने अपना अपना डिसीजन देना है। हाँ जी, उस तो बाद आप गल करते हैं कि आप जॉब्स कितना लभनी है। देखो आप फुल टाइम जॉब्स अपने चाहिए, पार्ट टाइम जॉब्स नहीं चाहिए। हरेक कम्यूनिटी ने अपनी वैबसाइट क्रिएट की हुई है, तुम उस वैबसाइट के जाके तुम अपने लैवल की अपने फील्ड की जॉब सर्च कर सकते हो। बहुत ज़्यादा जॉब्स ये अवेलेबल है, लो स्किल दी भी है, हाई स्किल दी भी है, हरेक तरह की जॉब्स अवेलेबल है। बाकी निराश ना हो, अगर तुम्हें लगता कि तुम्हारी फील्ड की जॉब ये नहीं हैगी, तुम अपनी सीवी बना के इस वैबसाइट पर अपलोड कर दो, जो थोड़ी फील्ड की जॉब वो आएगी तो थोड़ू इनफोरमेसन ईमेल पर आ जाएगी, तुम उस फील्ड में अपलाई करके तो फिर तुहाडे कोलो उतो का जो जो इंपलॉयर है जी कम्यूनिटी है उतों के तुहाडे कोलो क्वालीफाई देख के तुहानू तुहाडी इंटरव्यू लेगी स्काइप पर, तुहानू देखेगी कि जो तुम इनफोरमेसन अपनी दिती है वह सही है या नहीं। अगर तुम उन्होंने सैटिस्फाइड कर लेंगे हो तो कुछ दिनों के नोमीनेशन लैटर मिल जाता जिन्होंने लैके तुम अपना ईजीली अपना वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। उस तो बाद आप गल करते हैं जी, तुम मैं दस रहा है कि कुछ कम्यूनिटीज़ ने अपना स्कोरिंग सिस्टम शुरू करता, वो कि पॉइंट्स चाहिए ने, कि पॉइंट्स किन्ने होंगे ने, कि आप पूरे कर सकते हैं, वो बारे आप गल करते हैं। साल सैन मरीन कहता है कि मैं 70 पॉइंट्स चाहिए ने, अगर जरूरी है अगर तुम इतने जॉब करना चाहते हो तो 70 पॉइंट्स जरूरी होने चाहिए ने। उन्होंने आप देखते हैं कि तुम अगर थोड़े को फील्ड की जॉब तुम सर्च हो जाती है, उतु मिल जाती फील्ड की जॉब, तो तुम 55 पॉइंट मिल जाते हैं। उस तो बाद आप गल करते हैं कि उस तो बाद जो 6 पॉइंट मिलते थोड़ी एज दे, अगर थोड़ी एज 18 to 37 साल है तो थोड़ी एज के मुताबिक 6 पॉइंट मिल जाएंगे, 55 or 6 पॉइंट हो गए 61 पॉइंट। उस तो बाद आता जी वर्क एक्सपीरियंस, अगर थोड़े को 1 साल का एक्सपीरियंस है तो थानू 1 पॉइंट, अगर थोड़े को 2 साल का एक्सपीरियंस तो 2 पॉइंट, अगर थोड़े को 3 साल का एक्सपीरियंस तो 4 पॉइंट मिल जाते हैं। अगर थोड़े को 3 साल का एक्सपीरियंस हो गया 61 or 4 65 पॉइंट आते, एक सिंगल बंदा 65 पॉइंट आराम एलीजिबल कर जाता। उस तो बाद 5 पॉइंट्स नाल थोड़ा काम अड़ जाता। अगर हुण उस तो बाद आप गल करते अगर तुम मैरिड हो, अगर तुम मैरिड हो और हसबेंड और वाइफ दोनों आयल्स दे 5 पॉइंट क्वालीफाई कर जाते हो तो थोड़े ये जो पॉइंट्स ने यह भी कंप्लीट हो जाएंगे। हाँ, अगर तुम हसबेंड और वाइफ दोनों ने इस आर एन आई पी के अपलाई किया और जिन्होंने एक नोमीनेशन लैटर आ गई है तो भी जो पॉइंट्स ने वो एलीजिबल हो जाएंगे अपलाई करने।
एक होर ये सिस्टम हैगा कि अगर तुसी कैनेडा च विजिट किया उत्थे तुसी पांच रातां उस कम्यूनिटी दे विच गुजारियां ने उत्थों दे किसी एक या दो इंप्लॉय नाल तुहाडियां मीटअप होया तुसी उन्हां नूं मीटिंग कीती उन्हां नाल जाके अपने अपने जॉब दे बारे गलबात कीती आ तां तुहानूं इहदे पांच पॉइंट भी मिल जाणगे। जिथों तक पॉइंट की गल है जिहड़े तां सिंगल परसन है उन्हां वाले 65 पॉइंट तां आराम नाल हो जांदे ने, पांच पॉइंट तो थोड़ा जिहा काम उन्हां लई अड़ जांदा अगर उन्हां कोलों लोंग एक्सपीरियंस नहीं हैगा। बेसिकली जिहड़े तां ऑलरेडी ये प्रोग्राम दे विच इस स्कोरिंग प्रोग्राम विच ओह सैटल बैठे जिहड़े ऑलरेडी कैनेडा दे विच बैठे ने ओह इस भावें सिंगल है भावें कपल है ओह इस चीज़ नूं आराम नाल क्वालीफाई कर जांदे ने। और जिहड़ा मोस्टली जिहड़े बाहरों अप्लाई करदे ने इस प्रोग्राम दे विच बाहरों अप्लाई करदे ने उन्हां लई थोड़ा औखा हुंदा इस प्रोग्राम विच अप्लाई करना, जिहड़ा कि मैनूं थोड़ा गलत लगदा। बाकी मोस्ट ऑफ द थिंग्स इहदे विच बहुत ज़्यादा वधिया गल्लां भी ने, जिदा एक प्लस टू बंदा एक अनपढ़ बंदा घट पढ़िया लिखा बंदा अपनी थोड़ी इंग्लिश लैवल दे नाल अप्लाई कर सकता है, चाहे वह ड्राइवर है चाहे वह पलंबर है किसी भी कैटागरी का हो अपनी थोड़े एजुकेशन लैवल दे नाल भी अप्लाई कर सकता है और परमानेंट रेजिडेंसी लई कैनेडा जा सकता है। उस तो बाद आप गल करते काफ़ी लोग जिहड़े गल्फ दे विच बैठे ने जिहड़े ड्राइवर पाँच पाँच सात सात साल तो अपना ट्रक चला रहे दुबई साउदी अरब कतर इस साइड से उन्हां लई तां बहुत वधिया ओपरचुनिटी आ अपना सिंपल तरीके नाल पंज बैंड लैके अप्लाई कर सकते ने और उन्होंने ड्राइवर की काफ़ी मंग भी आ उधर और ईजली प्लस टू नाल लैके पंज बैंड नाल अप्लाई करके अपना वधिया अपने बीवी बच्चों के नाल उधर मूव ऑन हो सकते हैं। हुण इन्हां गल्लां दे विच मैं ये देख रहा कि काफ़ी इहदे विच नैगेटिव पॉइंट भी ने और पॉजिटिव पॉइंट भी ने। पॉजिटिव पॉइंट जिहड़े तुहानूं मैं दस चुका वा कि हरेक मिनीमम प्लस टू बंदा भी इहदे विच आराम नाल क्वालीफाई कर सकदा है अगर वह मैरिड है। तो उस तो बाद आपां गल करदे आ कि जिहड़ा पॉइंट सिस्टम है इस पॉइंट सिस्टम दे विच मोस्टली जिहड़े कैनेडा दे विच रह रहे ना वो इस चीज़ नूं आराम नाल क्वालीफाई कर सकते हैं। जिन जिहड़े ऑलरेडी स्टूडेंट्स ने या वर्कर्स उधर गए हुए ने वो इस चीज़ नूं आराम नाल कर सकते क्योंकि उत्थे बहुत ज़्यादा ऑप्शनस अवेलेबल होंदियां ने कि तुसी अपने जिहड़े पॉइंट्स ने उन्हूं तुसी ईजली पूरा कर सकते हो। और जिहड़े इंडिया दे विच ने वो अपना इंटरव्यू दे के अपने आप अपने सूटेबल जॉब सर्च करके अपनी इंटरव्यू दे के नोमीनेशन लैटर लैके उन्हूं भी ईजीली अप्लाई कर सकते हैं। अगर तो सिर्फ एक कुछ कम्यूनिटीज़ ने जो स्कोरिंग लैवल लैके स्कोरिंग लैवल से अपने आर एन आई पी अप्लाई कर दिया ने, बाकी बहुत ज़्यादा कम्यूनिटीज़ इदा दियाँ ने जिहड़ा डायरैक्ट तुसी अप्लाई करते हो तो देखते हैं तो इंटरव्यू लेंदे ने ताडे इंटरव्यू लैके देखते हैं कि यह बंदा वाकई ही क्वालीफाई कर रहा है। अगर वो थोड़े तो संतुष्ट होंगे ने तो सैटिस्फाइड होंगे ने तो जॉब अप्लाई कर देंगे ने तो जॉब ऑफर के नाल नोमीनेशन लैटर दे के ईजीली अपने वीज़ा अप्लाई करके इस आर एन आई पी के अंदर कैनेडा मूव हो सकते हो। अगर इस तो अलावा अगर तुम्हें किसी चीज़ की जरूरत है अगर तुम कुछ पूछना चाहते हो कोई इनफॉरमेशन चाहिए है तो तुसी मेरे नंबर पर फोन कर सकते हो। अगर तुसी खुद देखना चाहते हो तो canada.ca या cic भर के तुसी भी चैक कर सकते हो। आर एन आई पी तुहानू दस्या उत्थे तुसी canada.ca सर्च करो जो तुसी कैनेडा का cic पेज खुल जाएगा उत्थे एक सर्च नोटिफिकेशन बार से जाके तुसी आर एन आई पी भरो। आर एन आई पी भर के तुहानू तुहाडे जॉब लैवल जो तुहाडा जॉब लैवल है तुहाडा नॉक कोड की है NOC कोड जिन्हों आपां कहने वो की है ठीक है प्लस इदा आप किदा इदा रिज्यूम वगैरह तैयार करना उन्होंने हरेक चीज़ फॉरमेट दिता है ये डॉक्यूमेंट चैकलिस्ट भी दी है तुसी जाके चैक कर सकते हो। अगर फिर भी तुहानू कोई प्रॉब्लम आती तुसी मेरे नंबर पर कॉल करके देख सकते हो मैनू पूछ सकते हो। धन्यवाद।